السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآل الطيبين الطاهرين والصحابة الأكرمين أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الأقلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لي خمسة في بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. میرے لیے یہ پنجتن ہے دافعِ رنج و بلا، میرے لیے یہ پنجتن ہے دافعِ رنج و بلا، شاہِ خدا شیرِ خدا حسن و حسین و فاطمہ، شاہِ خدا شیرِ خدا حسن و حسین و فاطمہ، اور نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوبِ سبحانی، نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوب سبحانی، محمد کا علی کا فاطمہ کا راحت جانی، اور تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورانی، تیری میراث ہے مشکل کشائی یا حسن ثانی، تو فعل پنجتن کر دے میری مشکل کی آسانی، الہی خیر گردانی باقی شاہ جیلانی، شہ نشین تشریف فرما، قابل قدر و احترام صاحب سجادہ مسند نشین خانقاہ قادریہ عیسیٰ شریف، برادرم عزیزم مولانا سید محمد علی قادری الازہری ادام اللہ فیوزہ، برادر عزیز مولانا سید حسن علی باوا مجاہد الاسلام علامہ سید عالمگیر اشرف قادری اشرفی شہ نشین تشریف فرما، معزز و مکرم علماء ربانی، سادات کرام، مشائخ عظام، برادران ملت اسلامیہ، پس پردہ تشریف فرما، عفت معاب، خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب تبارک و تعالی جل مجدہ کا بڑا فضل اور بڑا احسان اور اس کے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نالین اقدس کا تصدق، اور یقیناً یہ شہنشاہ ولایت سلطان الاولیاء گرانی پیر غوث العظم دستگیر کی خصوصی توجہات کا نتیجہ ہے کہ آج آپ اور ہم عیسیٰ شہر کی سرزمین پر خانقاہ قادریہ دربار قادریہ کے اس وسیع اور عریض میدان میں عرص حضرت علامہ حافظ سید اصغر علی باوا علیہ رحمت و رضوان کے اس پرکیف موقع پر شرکت کی سعادت سے بہرمند ہے. مجھ سے پیشرو آپ نے دو عظیم الشان مقررین کے خطابات سماعت کیے، مفتی حنیف صاحب، حنفی صاحب، شفیق حنفی، اور علامہ عالمگیر اشرف صاحب قبلہ کے. مجھے ابھی یہ اطلاع دی گئی کہ شاسن اور پرشاسن کی طرف سے یہ دباؤ ڈالا گیا ہے، اور یہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بھی ہے شہر کا، کہ ہمیں آج کی اس گفتگو کو بالکل اختصار کے ساتھ یہیں ختم کرنا ہو. بہت کچھ سوچ سمجھ کر آیا تھا اور بہت کچھ ارادے تھے کہ آپ سے بہت باتیں کی جائیں، لیکن حالات نازک ہیں، لہذا چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں. مجھ سے پیش رو مقررین نے اپنے خطابات میں جو ارشاد فرمایا، یقیناً بیسا کی سرزمین سے، بھائی جان باوا کے آستانے سے اجمیر معلہ تک، اور اجمیر معلہ سے بغداد کی سرزمین تک، جدھر دیکھو علی کی آل علی کی اولاد کا راج ہے. اور آپ خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے آپ کو ایسے حکمران عطا فرمائے ہیں جو آپ کی جسمانی ہی نہیں بلکہ روحانی ضرورتوں کا بھی انتظام کر رہے ہیں. یہ عرص مبارکہ کا موقع ہے، اور یہ خانقاہ قادریہ ڈیسا ہے،
दोस्तों खानकाह उसे नहीं कहते थे कि सिर्फ महफिल सजाई गई, बुलाया गया, आपको सुरूर बख्शा गया, फिर बढ़ाया गया। खानकाह उसे कहते हैं कि जब जब तुमको जो जो जरूरत पड़े उस जरूरत का तकमीला करने वाली दानिशगाह को, इंस्टीट्यूट को खानकाह कहते हैं। और मुझे खुशी है, मुझे मसर्रत है कि डीसा शरीफ की इस खानकाह से उसी पैगाम को आग किया जा रहा है जो पैगाम आज से 900 बरस सरजमीन बगदाद पर सरकार पीरानी पीर गौसे आज़म दस्तगीर ने दिया था। दोस्तों जिस तरह अंबिया में नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम की ज़ात वाला सिफा मुमताज है, यगाना है, ठीक इसी तरह औलिया में हमारे और आपके पीर पीरानी पीर गौसे आज़म दस्तगीर का मकाम और मर्तबा है। उमूमी तौर पर एक कॉन्सेप्ट है कि वली के साथ ही करामत, वली है तो करामत है, करामत है तो वली है। उमूमी तौर पर ये हमारा ख्याल है, हमारी आइडियोलॉजी है कि वली होगा तो करामत का ज़ुहूर होगा। याद रखो कि विलायत का एक जुज़, एक हिस्सा, एक जहद करामत है। क्या है? एक जहद करामत है। और करामत के अलावा औलिया अल्लाह की जो सिफात है उनमें सबसे ज्यादा जिस बात पर तवज्जो की गई वो इल्म। क्या है? इल्म, अमल है, तरबियत है, तस्किया है, तस्किया है, अवाम की बिला तफरीके मजहब मिल्लत खिदमत का जज्बा है, उसका दर्स है। और ये सारी चीजें जिस जात में तन्हा नजर आती है और सुबह कयामत तक दानिशवरों को नजर आती रहेगी वो हमारे और आपके पीर पीरानी पीर गौसे आज़म दस्तगीर की ज़ात। इस्तिकामत, आज खानकाह कादरिया में इस्तिकामत का दर्स दिया जाएगा, आज खानकाह कादरिया डीसा में इत्तेहाद का दर्स दिया जाएगा, आज खानकाह कादरिया डीसा में रफाए आम का दर्स दिया जाएगा। यहाँ पर देखें सरकार सैयदना अहमद कबीर रफाई की औलाद भी मौजूद है, आपने इनके खानवादे के खानदान के औसाफे हमीदा सुने। यहाँ देखें इचेशा मुकद्दसा भी मौजूद है, यहाँ देखें हैदराबाद से खानकाह कादरिया का ये खादिम आपके पास आया है। और किस लिए आया है? सिर्फ इसलिए आया है, ये पैगाम देने के लिए आया है कि तसव्वुफ के पैगाम पर आपको अमल करना होगा। और याद रखें हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क के राजा, उस मुल्क के महाराजा सरकार गरीब नवाज ने रहती दुनिया तक हम सबको ये पैगाम दिया है, मोहब्बत सबसे करो, नफरत किसी से। हम इसी पैगाम को यहाँ पर आम करने के लिए आए हैं। और याद रखें ये खानकाह कादरिया है। कौन सी खानकाह है? ये खानकाह कादरिया है। सरकार पीराने पीर हौसला आदम दस्तगीर के दीवानों तुम्हें मुबारक हो, तुम उस जाति वाला सिफात से वाबस्ता हो जिनका ताल्लुक पीराने पीर के दर से ही नहीं बल्कि गौसे आजम के घर से। तुम्हें सिर्फ दर वाला नहीं बल्कि बोलो घर वाला। फैजान कादरियत लुटाने के लिए डीसा आया है, इनकी तालीमात पर अमल पैरा रहने की हमेशा आपको कोशिश बोले करनी चाहिए। और आप बताएं करेंगे इंशाल्लाह। एक बार, सिर्फ एक बार शासन और प्रशासन से विद द परमिशन ऑफ द लॉ एंड ऑर्डर डिपार्टमेंट एंड दोस ऑफिसर्स हु आर डेप्यूटेड हियर अराउंड द विसिनिटी ऑफ दिस होली श्राइन, मैं सिर्फ 5 मिनट, मैं सिर्फ 5 मिनट लूंगा एक बार, क्योंकि सैकड़ों वापस सोचकर आया था। सिर्फ एक बार आज के दोष गुजार कर अपनी बात को खत्म कर लूंगा। हम किसके गुलाम हैं? वो लोग गौसे आज़म। इमाम हसन और इमाम हुसैन के सारा फैजान जिसे मरजुल बहरैन कहा जाए वो पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर की जात है। किसकी जात है? बोलो, पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर की जात है। पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर के एक आशिक, क्योंकि यहाँ पर उलमा तशरीफ फरमा है, अल्लामा इब्ने जौज़ी को सब जानते हैं। हदीस में फिका में जो उनका मकाम है वो खुद कहते हैं कि मैंने 360 किताबें लिखी। कितनी? 360 किताबें लिखी। और उनमें से बेशतर किताबों की जो तादाद है उनमें से हर एक किताब की जिल्द कम से कम 20 जिल्दों
20 वॉल्यूम्स पर है। वो पीराने पीर गौसे आलम दस्तगीर के दरबार में आए, किसी ने कहा चल गौसे आजम के दरबार में, शेख का दरबार सच्चा है, हजारों उलमा आते हैं, फरिश्ते आते हैं, अंबिया तशरीफ लाते हैं, जैसे आज की ये महफिल है ये गौसे आजम की महफिल है, ये अजहर अली बाबा भाई जान की महफिल नहीं, ये पीराने पीर गौसे आजम दस्तगीर की महफिल, शहंशाह बगदाद की महफिल है, ये सुल्तान औलिया की महफिल है, ये पीर पीरा अमीर मीरा की महफिल है, इब्न जौजी गए गौसे आजम की महफिल में बैठे, इल्म का जाम था, इल्म का रोग था, इल्म का तकब्बुर था, इल्म का गुरूर था, गए गौसे पाक कुरान पाक की एक आयत की तफसीर कर रहे हैं, कहने लगे अपने साथी से मैं भी जानता हूं आयत की दूसरी तफसीर की, कहा मैं भी जानता हूँ, पांचवीं की कहा मैं भी जानता हूँ, दसवीं की कहा मैं भी जानता हूँ, ग्यारहवीं तफसीर गौसे आजम ने बयान की कहा मैं भी जानता हूँ, बारहवीं पर आए तो खामोश हो गए, 15, 20, 25, 30, 40 तफसीरें एक आयत की गौसे आजम ने बयान की, उसके बाद कहा अब अब्दुल कादिर हाल को छोड़कर हाल की तरफ आता है, इब्ने जौजी जैसे आलिम दीन जिनकी चौकट से सारे मुहद्दिसीन पाते हैं, अपनी दस्तार को तार तार कर कर गौसे आजम के कदमों में रख दिया, अपने जिस्म के कपड़े फाड़ लिए, उन्होंने वैसे अजीम शान आलिम दीन, सिर्फ एक वाकया बन गया कर रहा हूँ, उनका जिक्र मैंने इसलिए जरूरी समझा कि आपको पता चले कि मैं हवाला किसका दे रहा हूँ, वरना बात की होगी हजरत आए पता नहीं कहाँ कहाँ के हवाले, आप मुत्तफिक हो गए, उलमा मुत्तफिक है उनके इल्मी मकाम पर, वो अपनी एक किताब में सिर्फ सादात का मकाम बता रहा हूँ और सादात की खिदमत का सिला बता रहा हूँ, जो भाईजान बाबा की जिंदगी भर का तरीका कार रहा है उस पर अमल करोगे, जो उनकी तालीमात है उस पर अमल करोगे, हजरत इब्ने जौजी अपनी किताब अल बिर व सिला में एक वाकया दर्ज करते हैं सादात किराम की खिदमत का, आज सैयदों से उनकी सियादत का सबूत मांगा जा रहा है, सुन लो मुत्तफिक हो इब्न जौजी की जात पर उनके इल्मी मकाम पर, वो लिखते हैं अपनी किताब अल बिर व सिला में इब्न जौजी में, वो खुद लिखते हैं एक मर्तबा का वाकया है कि एक मकाम से एक सैदानी ने नकले मकाम कर कर एक समरकंद के इलाके में आए और भूखी थी, बेटियां थी, कोई खिदमत गुजार नहीं था, कोई पुरसान हाल नहीं था, एक मुसलमान अपना दरबार सजा कर लोगों के साथ बैठा था, उसके पास पहुंची और उसके पास पहुँच कर अपना हाल सुनाया, तो उस बदबख्त ने कहा कि अगर तेरे पास कोई सबूत है कि तू सैदानी है तो जा सबूत दे, वो वहां से मायूस लौटी, एक मजूसी की मजलिस सजी थी वहां पर गई, कहा मैं सैदानी कानवादे रसूल से मेरा ताल्लुक है, मैं नबी की आल हूँ, उसने कहा अच्छा तुम इस्लाम के पैगंबर की शहजादी हो, आओ अपनी बीवी को भेजा, उनकी बेटियों को बुलाया, खिदमत के ये बंदर सिंह जब सोया हुजूर को ख्वाब में देखा कि हश्र का मैदान वरपा है, ये ख्वाब देख रहा है और उस ख्वाब में ये आलम है कि हश्र का मैदान वरपा है, एक महल के सामने हुजूर ठहरे हैं और हुजूर से उसने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह ये किसका महल है, तो हुजूर ने कहा एक मुवहिद का महल है, एक मुसलमान का महल, तो कहा या रसूल अल्लाह मैं भी तो हूँ, हुजूर ने रुख फेर लिया, उससे रुख फेर लिया, कहने लगा या रसूल अल्लाह मैं मुसलमान हूँ, जौजी लिखते कहने लगा मैं मुसलमान हूं, तो हुजूर ने कहा तेरे पास कोई सबूत है तो जा लेकर आ के तो मुसलमान, रोता हुआ उठा समझ में आ माजरा, सैदानी को ढूंढता गया, पता चला मजूसी के घर में, कहने लगा 10,000 दिरहम दे दो, ले ले सारी दौलत मेरे सैदानी को मुझे दे दे, वो शख्स मजूसी बरामद हुआ, कहने लगा सारी दुनिया की दौलत दे देगा तो सैदानी को तेरे हवाले नहीं करूंगा, इसलिए कि तू जो काम देख कर आया है और काम में जो महल देख कर आया है वो महल किसी और का नहीं, इस सैदानी के कदमों की बरकत है कि वो मेरे घर आई तो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरे घर आए और नबी ने मुझे कलमा पढ़ा कर मुसलमान बनाया और वो महल किसी और का नहीं, मेरा दोस्तों ये सादात किराम का मकाम है, उनकी खिदमत है, उससे मेरे बिरादर कबीर अल्लामा सैयद आलमगीर अशरफ एक वाकया कहने के लिए खानकाह के वक्त कहा था, आवाज सही नहीं थी, बल्कि मैं अर्ज कर दूं कि आज खानकाह ढीसा से हम इत्तेहाद का पैगाम देते हैं, किसका, तमाम मुसलमानों को, देखो मुल्क के हालात बड़े नाजुकतर हैं, अब आपस में इख्तलाफात की कोई गुंजाइश नहीं है, याद रखो एक तारीखी जुमला दे रहा हूँ कि 1400 बरस पहले 1400 बरस पहले मुसलमानों के दरमियान दो जंगें हुई,
एक का नाम जंगे जमल, एक का नाम जंगे सिफीन। फायदा किसी का नहीं हुआ। 70,000 सहाबा और ताबईन का कत्ले आम किया गया। तो मुसलमानों, जिन मामलात की वजह से मुसलमानों में इख्तलाफात हुए थे और हजारों मुसलमान शहीद हुए थे, आज उन्हीं फितनों को कुछ कम दर्द हिंदुस्तान के बॉर्डर के उस पार से आज उछालने की कोशिश कर वही हालात को फिर से बर्पा करने चाहते हैं। मुसलमानों, तुम्हें होश के नाखून लेने होंगे और अपने आस्तीनों में छुपे हुए सांपों को पहचानना पड़ेगा। हमें इसलिए फक्र नहीं है कि यहाँ कौन हुकूमत कर रहा है, हमें इसलिए फक्र है कि संजय की जमीन छोड़कर मेरे ख्वाजा हिंदुस्तान को अपना मस्कन बनाने आए। इस बात पर फक्र है और रहेगा। यार सलाम स्वागत, बाकी बातें बहुत करने की हैं। मैं फकीर में दुआ मांगू इस कानवादे के दो नौजवानों को जिन्होंने अपनी जिंदगी को जिस तरह मेरे नबी ने फरमाया था कि दो भारी भरकम चीजें, क्या कहा था, दो भारी भरकम चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक किताबुल्लाह है और एक मेरी इतरत है, ये इतरत रसूल है। ईसा वालों वादा करो कि तुम इनके दस्तो बाजू बनो, बोलो जब बुलाएंगे जिस मुनवाब से बुलाएंगे उनके साथ रहोगे। अल्लाह तुमको सलामत रखे। मौसे आज़म के सरकार ईरानी पीर की तैराज से दीन और दुनिया में तुम्हें सफरात फरमाए। अमा अलैना।